आज फिर एक गन लेके आया मैं बढ़िया वाली। ये रहने वाली CO2 डैन वेजन का 2.5 गन। बहुत ही शानदार गन है। कैटलॉग वगैरह पूरा है इसके अंदर, आप समझ सकते नहीं समझ में आवे तो। 3 मॉडल आते हैं लेकिन इसके अंदर अपने पास अभी सिल्वर और ब्लैक अवेलेबल है। बहुत बढ़िया गन है, बहुत शानदार गन है, पावरफुल चीज़ है। रेंज वगैरह बहुत अच्छा है, क्वालिटी बहुत शानदार रहने वाला गन का। लुक अलग ही रहेगा। एक साथ में 6 गोली लगती है इसके अंदर, 6 फायर होते हैं एक साथ के अंदर। बहुत शानदार है, लुक वगैरह बहुत ही प्यारा लुक है, बहुत ही अच्छी गन है। ये आपको मिलेगी माउंट आबू के अंदर, नक्की लेक के ऊपर, रूप मिलन गन शॉप। पावरफुल गन है, अच्छी चीज़ है। 350